देखिए भाई, हमने डाल दिया यहाँ पे आईसी, ये आईसी हम 5 पिन कैपेसिटर डाल दिया। अब इसके बाद हम चेक करते हैं क्या हमारा जो एम्पलीफायर है सही से वर्क तो गाइस चेक करते हैं, सम प्ले करके देखते हैं। प्ले करके देखते हैं। पतली कमर वो उसकी छोटी पैदल कहर करे, आंखें उसकी ताली बनी जानू। तो देखिए ये हमारा एम्पलीफायर जो है बन चुका, अच्छी तरह से वर्क कर रहा है।